नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी के घरेलू उपचार की। किसी भी तरह की खांसी हो जाए उसके लिए सबसे बढ़िया दवा है तुलसी। आपको खांसी के लिए तुलसी को यूज करना है। इसके लिए आप तुलसी के 7-8 पत्ते ले लीजिए। इन पत्तों को अच्छी तरह धो लीजिए क्योंकि इन पर धूल मिट्टी लगी हो सकती है। फिर तुलसी के इन पत्तों को आप ओखली में या साफ खुरदुरे पत्थर पर रगड़ लीजिए ताकि पत्ते पिस जाएं। अब इन पिसे हुए पत्तों को एक कटोरी में लेकर थोड़ा सा पानी मिला लीजिए ताकि तुलसी के इन पत्तों का रस निकल सके। अच्छी तरह मिलाने के बाद इसे छलनी से छान लीजिए। अब तुलसी के पत्तों के इस रस में आपको शहद मिलाना है। इसके लिए 1 चम्मच तुलसी के पत्तों का रस ले लीजिए। इसमें 1 चम्मच शहद अच्छी तरह मिला लीजिए। इसे सुबह खाली पेट लेना सबसे अच्छा रहता है। इसे रोजाना सुबह लेना चाहिए। अगर खांसी बहुत ज्यादा हो और मिट नहीं रही हो तो फिर इसे शाम के समय भी ले सकते हैं। अगर छोटे बच्चों को खांसी हो तो आप इसकी आधी मात्रा या चौथाई मात्रा दे सकते हैं। इस तरह ये तुलसी शहद रोजाना लेने से 1 दिन में ही खांसी का असर बहुत कम हो जाता है। 3 दिन में तो खांसी ठीक हो जाती है। अगर खांसी बहुत ज्यादा सीवियर हो या बहुत ज्यादा बड़ी हुई हो या बहुत महीनों से चली आ रही हो तो हो सकता है कि 1-2 हफ्ते या उससे भी ज्यादा समय लग जाए, लेकिन इससे वो सभी तरह की खांसी ठीक हो जाती है।